नमस्कार बखर लाईव्ह मध्ये आपल्या सर्वांचं मनापासून स्वागत ज्या गणेश भक्तांना अष्टविनायक गणपतीचं दर्शन घेता येत नाही तर ज्येष्ठ नागरिकांना खूप अडचण होते संपूर्ण अष्टविनायक गणपतीचं दर्शन घ्यायला अशा सर्व भाविकांसाठी पुण्यामध्ये एक सुंदर असा उपक्रम सुरू झालेला आहे पुण्यामध्ये या सर्व अष्टविनायकांचं सा दर्शनासाठी एक वेबसाईट तयार करण्यात आलेली आहे ती नेमकी काय आहे आपल्यासोबत अ सर आहेत सर काय सांगाल नेमकं काय हा उपक्रम आहे आणि काय सुरू केला वी आर मूविंग वर्चुअल रियालिटी पूरा जो विश्व है आज वर्चुअल रियालिटी की तरफ मूव कर रहा है तो हमने सोचा हम मंदिरों को भी वर्चुअल रियलिटी पे ले जाते हैं उस माध्यम से हम ज्यादा लोगों को अष्ट विनायक के बारे में बता पाएंगे स्पेशली जो बच्चे हैं उन्हें बहुत शौक है वी आर का बट yes. आजकल मंदिरों में बच्चे कम आते हैं कोई और रीजन की वजह से तो हमने सोचा इसी तरह वी आर के थ्रू से उनको ज्यादा हम बता पाएंगे कि मंदिर की क्या है अष्ट विनायक का महत्व क्या है इतिहास क्या है So, हमने एक ये बॉक्स बनाया है जिसके अंदर एक क्यू कोड है और कुछ सिक्के हैं ये आठ सिक्के हैं आठो अष्टविनायक मंदिर के जिसपे फोटो लगी हुई है भगवान का चिन्ह है मंदिर की चिन्ह है और एक क्यू कोड है ये क्यू कोड को, को कोई भी मोबाइल पे अपने स्कैन कर सकता है गूगल लेंस के थ्रू okay. और मोबाइल के जरिए वो पूरे अष्टविनायक के दर्शन कर सकते हैं और अगर वर्चुअल रियलिटी पे चाहिए तो उन्हें कुछ नहीं सिर्फ मोबाइल को यहाँ लगाना है okay. वी आर ग्लासेस पे और उनको वर्चुअल 360 डिग्री पे एक्चुअली ऐसे एहसास होगा कि वो वो मंदिर के अंदर हैं हैं और अष्टविनायक को देख रहे हैं। अरे सो ये थोड़ा यूनिक है इंडिया में अब तक बहुत कम ऐसी कंपनीज है जिन्होंने ये किया है अब तक मूवीज के लिए होता था बाहुबली मूवी ने एक वीआर किया था मंदिरों में बहुत कम चलन है पर हमने एक प्रॉबेबली चेंज लाने की कोशिश की है अब शायद और मंदिर आएंगे आगे और वर्चुअल रियालिटी के थ्रू हम संकल्पना कैसे सुझाए जैसे मैंने कहा वी आर की तरफ हम लोग गेम्स को लेके खाली वी आर को देखते हैं मेरा आइडिया ये था कि अगर मंदिर पे जो नहीं जा सकते, कई मेरे में जो तो नहीं जा सकते मंदिर क्योंकि एज फैक्टर है ट्रैवल नहीं कर सकते बट इसके थ्रू एटलीस्ट मैं उनको दर्शन करवा सकता हूँ तो हमने पहले चार धाम का किया और चार धाम के बाद अभी अष्ट विनायक का किया है हमने ये जो वी का पूरा सेट है ये कहा मिलेगा और भावी किस कैसे ले सकते हैं VR का सेट Amazon पे अवेलेबल है आप कोई भी वी आर ले सकते हो हमने क्यू आर कोड बना दिया है उसको कोई भी स्कैन कर सकता है okay. अगर VR पे नहीं देखना है तो आप मोबाइल पे भी देख सकते हो अच्छा। तो ये और इस पर कोई कीमत नहीं है ये QR के ये QR स्कैन करो, आप मोबाइल पे भी देख सकते हो आटो के आटो अष्ट को एट द सेम टाइम अगर वी आर ग्लास है आपके पास तो आप उसपे भी देख सकते हो जो सिक्के आपने यहाँ पे इसमें दिए है इसका क्या मोल भारत में सिक्के बहुत लोग लेते हैं ओके okay. स्पेशली भगवान के जो सिक्के होते हैं मंदिरों के या गणेश जी जी, जी, जी के के लक्ष्मी सिक्के बहुत लोग लेते हैं तो हमने सोचा क्यों ना एक पूरा बॉक्स पैकेज बना देवे जिससे कि हम लोग आठों के, के बच्चों को कि ऐसा होता है सिक्का okay. और ये अगर भाविकों को अगर ये आपका जो आपने जो इन्वेंट किया है ये पूरा सेट लेना हो तो क्या करना पड़ेगा उसके बारे में अभी तक हमने कुछ सोचा नहीं है अभी तक हमने इसको ओपन रखा है हम लोग मोस्टली इसको एमेजोन पे दिखाएंगे किती है तो जो जो सिल्वर कॉइन का कॉस्ट होगा हम खाली वही लेंगे और जो हम वही लेने वाले है। तो चांदी का दो तो हजार दस ग्राम का तो के, अगर अगर के बीच में मार्केट में आता है तो खाली वही कॉस्ट में रखेंगे इसमें हमारा प्रॉफिट कोई माध्यम नहीं है एक ज्यादा खरतर अष्ट विनायका च दर्शन घेना खुद अवगड़ होता ट्रैवलिंग ट्रैवलिंग मुझे ज्योति नागरिक गाड्या चढणं होत नाही मात्र अशा सगळ्या भाविकांसाठी खर तर व्ही आरच्या माध्यमातून एक क्यू आर कोड स्कॅन करून आपण संपूर्ण अष्टविनायकाचं दर्शन घेऊ शकतो असा एक सुंदर उपक्रम सध्या पुण्यामध्ये आजपासून सुरू झालेला आहे खर तर पुण्यामध्ये एक क्यू आर कोड लावण्यात आलेला आहे जो पुण्यातल्या सारसबाग या देवस्थानामध्ये तो लावण्यात आलेला आहे जेणेकरून सर्व भाविकांना जे आहे ते संपूर्ण अष्टविनायकाचं दर्शन घेता येईल पुण्याहून विश्वजित भालेराव बखरलाई समाजकारण प्रशासन आणि राजकारणातल्या अचूक विश्लेषणासाठी बकर लाईव्हच्या सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म्सना लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा